जिस कौवे को तुम आम समझते हो वो तुम्हारी शक्ल तक पहचान सकता है। कौवा सबसे बुद्धिमान पक्षियों में से एक है। ये इंसानों की शक्ल पहचान सकता है। अगर तुमने किसी कौवे के साथ बुरा किया होगा तो वो अपनी टोली के साथ बदला भी ले सकता है। कौवा टूल्स बना सकता है, जैसे लकड़ी से कीड़े निकालने के लिए स्टिक का इस्तेमाल। और सबसे ज़बरदस्त बात, ये अपनी मौत पर भी रुककर सोचते हैं, जैसे कि उनका अंतिम संस्कार हो रहा हो। आप बताओ, क्या तुमने कभी ऐसे स्मार्ट कौवे देखे हैं? ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स के लिए नॉलेज बॉम्ब्स को सब्सक्राइब करो।